কোমল। হ্যাঁ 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 ঠিক আছে, আমি অলরেডি জয়েন হুম, ঠিক আছে, হ্যাঁ হ্যাঁ ঠিক আছে, হ্যাঁ হ্যাঁ স্টার্ট করুন, থোড়া টাইম লাগেগা প্র্যাকটিক্যাল মে না, থোড়া টাইম লাগেগা, ঠিক আছে, মানে জলদি জলদি হোগা না সিট নি পাইগা। नहीं, एक बात बताओ, ये लोग मतलब इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, ना हिंदी में बोलना, जो भी है मतलब अल्टीमेटली स्टूडेंट को समझना चाहिए, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्सिटी होता है ना। ठीक है ठीक है ठीक है, ओके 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 ठीक, हाँ हाँ ठीक है, इसलिए मैं स्टार्ट किया, बट हाँ हाँ बेन क्या है ना, मतलब थोड़ा टाइम चाहिए, ओके ओके, क्योंकि हाँ क्योंकि ना टाइम नहीं, टाइम चाहिए, अदरवाइज क्या है ना ये सब, ठीक है ठीक है ओके, क्योंकि जल्दी जल्दी जब करूँगा ना तब प्रॉब्लम होगा, यही प्रॉब्लम है, ठीक है ओके ओके ठीक है। ওকে, ক্যান ইউ হিয়ার মি রাইট? ইয়েস স্যার। ইয়া ইয়া ইয়া, মাই স্কিন ইজ ভিজিবল রাইট? ইয়েস স্যার, ইটস ভিজিবল। ইয়া ইয়া তো ফার্স্ট অফ অল ইউ ক্যান ডাউনলোড দ্য এনি কাইন্ড অফ ডেটা, লাইক ডিফারেন্ট কাইন্ড অফ স্যাটেলাইট ডেটা আর দেয়ার, সো ইউএসজিএস সাইট আর দেয়ার, ইউ ক্যান ডাউনলোড দ্য এনি কাইন্ড অফ ডেটা। ফার্স্ট অফ অল ইউ মাস্ট রেজিস্টার দিস কাইন্ড অফ সাইট, বিকজ আদারওয়াইজ লাইক ওকে অ্যান্ড জাস্ট ওকে জাস্ট দি লগিং অ্যান্ড ইউ ক্যান register, okay, first of all you can register, otherwise you can't log and create new account, your username, password and different kind of information are there, then okay after that you can log in and this is the username and password and then sign in and go to the USGS site, okay, so different kind of data are there, so you must be know the different kind of data portal, okay, and just you can search Art Explorer, yeah, okay, and different kind of data like digital elevation data means the elevation data, because you can an SRTM one type of elevation data and one arc second means 30 meter DM data. DM means digital elevation model, okay, and you can calculate the slope map, you can calculate the elevation map, you can extract some different kind of river network basin from this data, because it's the only elevation data, okay, that means detail elevation represent the elevation, only elevation data, different kind of land cover information are not available in this data, okay, so you can download elevation data and detail elevation data and SRTM one type of elevation data, and you can calculate the elevation map, slope and drainage network, different kind of basin, okay, through this data and different kind of
satellite data are there. One type of satellite data, Landsat. Landsat is a, it's a foreign satellite data, and you can download the different kind of Landsat 8, 9, Landsat 7. Because Landsat is a long series data, I think 1972 to 1 hour, you can download the any kind of data series through Landsat. Landsat 1 to 5, Landsat 4, 5, Landsat 7, Landsat 8. You can download the Landsat 8. I have already sent to data Landsat 8 data, Landsat this kind of data. Okay, you can download. Okay, and how to prepare the language land cover map from Landsat data. Landsat, but you can calculate the slope or elevation or generate network from this data. You can utilize the language land cover mapping purpose. You can utilize extraction, the different kind of agriculture area, water bodies, vegetation, forest land, and using this data. Okay. And different kind of radar data are there, different kind of radar advanced level data are there, different kind of vegetation indices like NDVI. NDVI means normalized different vegetation index. Different type of indices mapping already are there. You can download the land surface temperature, you can download the NDVI map, you can download the normalized different water index, and different kind of index are there, already calculated there, okay? And you can download the LIS-3 Indian, this is the Indian satellite, ISRO resource, and that means the Indian remote sensing satellite are available. You can download the LIS-3 data. It's a 23.5 meter resolution are there. So everybody knows the resolution is very important. Otherwise, you can't understand the this kind of data, but this kind of in things, yeah. I want to ask some question. What is resolution? Anybody tell me that what is resolution and what type of resolutions are there? Because this kind of information is very important. Otherwise, you can't understand this kind of data series. Resolution. Have you any idea what is resolution? What is spatial resolution? What is spectral resolution? What is radiometric resolution? Because resolution is very important. Resolution is very important. You can prepare the language land cover map from this data depend on the different kind of resolutions. And what can excuse me, sir. Sir, you are stuck. Your voice not audible, sir. So you can you hear me, right? Yes, sir. Now you are audible. Yeah, so you can download the, if you have any query, and what is resolutions? Have you any idea? Anybody? Batao, pehle, kyunki ye concept clear karna hai, nahi to kaam karna bahut hi mushkil hai. Kyunki ye resolution kaam karne ke pehle. Yeah, tell me, what is spatial resolution? What? Excuse me, sir. Sir, it's like the number of pixel present in any pictures, like we have 1080p resolution, 4K, this type of. Okay, like one data resolution is 30 meter. What do you mean the 30 meter? One's data resolution is 30 meter. What do you mean by 30 meter? Sir, that picture will cover a range of 30 meter by 30 meter on the ground. Yeah, full area coverage or one pixel? That is the important things. That is the important thing. Spatial resolution depend on one pixel is the cover by the 30 meter in the ground, or full area covered by the 30 meter in the ground. One pixel is the cover in the 30 meter in the ground, right? Yes, sir. Yeah, one pixel. That is the important things. Matlab ek pixel ground mein kitna area cover kar raha hai uske upar depend hoga uska spatial resolution. That is the important thing. Kyunki resolution aapko pata nahi hai seriously to kaam karna bahut hi mushkil hai. So resolution is very important, like the spatial resolution, because everybody talking about the spatial resolution. Everybody talk about the 10 meter resolution, 30 meter resolution, 20 meter resolution. That means
द वन पिक्सल ग्राउंड में 30 मीटर एरिया कवर कर रहा है, उसके ऊपर उसका डिपेंड होगा सैटेलाइट का स्पेशल रिजोल्यूशन. ओके, सो दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स, बिकॉज बेसिक इन्फॉर्मेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, एक्चुअल अंडरस्टैंडिंग दिस काइंड ऑफ डेटा. अदरवाइज यू कैन अंडरस्टैंड द डिफरेंस. रिमोट सेंसिंग डेटा आर नॉट इजी टू अंडरस्टैंड, सो एवरीबॉडी एटलीस्ट लर्न द बेसिक थिंग्स. ओके, एंड सो different kind of data series are there. You can download the Landsat data, you can download the SRTM. SRTM means elevation data, and Landsat is the land use land cover data. You can extract the any kind of agricultural land, water bodies, or any kind of road, any wetland, barren land. This kind of information you can extract from this data. But SRTM is the elevation data. You can calculate the slope, elevation map, and river network. You can extract the river network from elevation data, but land use land cover information are not available in the elevation data, SRTM data. That means SRTM only represent the elevation data. So, and different kind of index are there. Normally different vegetation index, land surface temperature index, normally different water index. Normally different vegetation index, that means you can represent the vegetation scenario. The how much area cover the high vegetation, how much area cover the low vegetation, moderate vegetation, this kind of data can be represent this kind of information. And land surface temperature, because land surface temperature is very important things, because urban, that is the related to the urban area, urban heat island mainly depend on the land surface temperature. Okay, and different kind of NDWI, normally different water index. So how much area provides a high water area. So you can utilize this kind of index for this analysis purpose. So aur bhi bahut sara data hai yahan pe, bahut sara data series hai, and Indian data series bhi hai. So this mein zyada discuss nahi karenge, kyunki discuss karenge to time chala jayega. WIFs are there, but WIFs is it's a very coarse resolution data, 56 meter data resolution WIFs. Actually this is the Indian satellite data, and this is the IRS list 3, is a very important data. Special resolution is the 23.5 meter special resolution, that is good for different kind of analysis purpose. But we see 56 meter, but that means I want to some question, 56 meter is a high resolution data, or 30 meter is a high resolution data? What is the basic difference between 56 or 30 meter? So 30 meter will be more high resolution data. Why 30 meter is the more high resolution compared to 56 meter? Why? Sir, it is more precise than 56 meter. Like 30 meter, it gives more clarity than we get in 56 meter. Okay, that means mainly depend on the area. Area is the very important, right? Area is the very important. 30 meter, that means the 1 pixel 30 meter cover kiya, 1 pixel 56 meter cover kiya. Matlab 1 pixel jada area cover kiya, but in jada area coverage means jada information cover kiya. बट एक पिक्सल क्या किया, 30 मीटर, दैट मीन्स इन्फॉर्मेशन ज्यादा नहीं कवर किया, इन्फॉर्मेशन मीडियम बा लो इन्फॉर्मेशन कवर किया, बट जो इन्फॉर्मेशन इज द प्रायर इन्फॉर्मेशन, दिस इज द एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन, मतलब उसका जो रिफ्लेक्टेंस है, उसका रिफ्लेक्टेंस जो है वो हाई कम्पेयर टू द अदर इन्फॉर्मेशन. दैट मीन्स 30 मीटर एरिया कवरेज कम किया, बट इन्फॉर्मेशन जो किया वो सही से दिखाई दे रहा है. बट 56 मीटर क्या हो रहा है, एरिया कवरेज ज्यादा है. दैट मीन्स एरिया कवरेज ज्यादा है, मीन डिफरेंट काइंड ऑफ लॉट्स ऑफ इन्फॉर्मेशन कवर किया, ज्यादा इन्फॉर्मेशन कवर किया, बट उसका रिजोल्यूशन जो ब्राइटनेस है, बट उसका जो रिजोल्यूशन है वो लो होगा. दैट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द 30 मीटर एंड 56 मीटर. दैट्स व्हाई 30 मीटर इज द हाई रिजोल्यूशन डेटा, 56 मीटर इज अ लो resolution data. These are the important things. Okay, so you can download. How to download the data? At first you can select your study area. You can select your study area. I can select the Indian, the West Bengal part, right? Okay, that portion. Okay, this is the Bhagirathi Hugli River, this is the Bay of Bengal, and this is the Calcutta city, you can easily understand the urban area. Okay, you can through the Google Earth, this is the Google Earth image actually. Okay, so you can, first of all, you can zoom the image and you can select the polygon. Okay, this is the polygon, and you can just
mark, and then you can select the data series, like I can select the land surface temperature, right? SRTM data, SRTM, this is the digital elevation data, this is the SRTM data, okay? 1 arc second global, that means the 30 meter data, okay? And then you can search the result and different kind of data are there, okay? This is the 30 meter. So them are there, and you can just download. You can just download this file. So GeoTIFF is important file. Okay, you can download the GeoTIFF, and because GeoTIFF is supported in the ArcGIS platform, so you are only requirement the GeoTIFF, and you can just click, and you will get the data. So that is the process. Okay, also you can upload the save file. Also you can upload the save file. Different processes are there. So I have used the only direct polygon layer. I can draw the step by step. You can require the data this area. You can require the data the suppose this area. You just mark through polygon. You can mark to polygon and year. You can get the specific year. You are importing the specific time series data, so you can start the meter. This is the mm month, day and year, and suppose 2010 to 2024. Okay, you can suppose, and this is the month, suppose 04 12, and then 31st, then even 20 and then month. Just you can write down this kind of data series. Okay, so you can put and then you can search. That means the no data. That means through USGS site. This is the one type of site, because different kind of site that they are. Like the European agency, you can download the European agency. You can download the different kind of data, the Google Earth Engine platform. These are the very important things. So if you have any question, please tell me. Otherwise, we will go to the next part. Okay, in ArcGIS platforms. Okay. These are ArcGIS platforms. I think everybody open the ArcGIS platforms, and you can open the satellite data. Okay, first you can click the folder, and that is the satellite data. Okay, and different kind of satellite data, right? I have already shared the Landsat satellite data, because Landsat satellite data have the 11 band. Landsat satellite data have the 11 band, that is the things. 11 band are there. Okay, so that means the band number 1, band number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That is a single band. Okay, that is the single band. You have downloaded the single band. Okay, I have only show the SRTM data, how to download, but you can also explore the how to download the Landsat data, because Landsat data have the 11 band. Have you any idea? Landsat data, have you any idea? Anybody, please tell me. Have you any idea, Landsat data? How much band are there? No, sir. 13 bands. Total 13 bands. Okay. Because data mein kaam karne se pehle aapko ye cheez ko hamesha acha se pata hona chahiye. Otherwise, hum kaam nahi kar sake. Because different 11 band are there. 11 band. Band number one is the coastal band. And band number two, blue. Band number three, green, red, near infrared, short of infrared one, short of infrared two. And band number 8, panchromatic data, and different kind of, because Landsat satellite image, Landsat 8, I have shared the Landsat 8 OLI data. Landsat is the satellite name, 8 is the version name, and OLI means operational land imagery, that is the sensor. Because ek satellite name mein kya hota hai, ek name rehta hai, uska version rehta hai, aur uske sath sath kya hota hai, sensor name. Suppose Landsat, you can search the Landsat TM data. Landsat is the satellite name. TM means thematic mapper. Thematic mapper is the sensor. So satellite naam ke saath, jo name ke saath, jo hota na, sensor rehta hai. Landsat ETM plus data. Landsat ETM plus means enhanced thematic mapper data. This is the sensor. So hamesha satellite name, bharsan or sensor leke satellite name, hum log jo ye
बोल सकता है. तो Landsat 8 OLI/TIRS एक्चुअली यू कैन सर्च दैट दिस काइंड ऑफ डेटा. ये पता होना चाहिए. देखो Landsat 8 OLI/TIRS दिस इज द डेटा नेम एक्चुअली. This is the actual name of the data, Landsat 8. This is the actual name of the data. So that means everybody seen my screen, right? Yes, sir. Yeah. Landsat 8 means Landsat 8 OLI/TIRS. Itna bada naam hai. Aisa nahi hai jo Landsat 8. Ye achche se samajhna chahiye. Landsat 8 is the satellite name. 8 is the version. And dekho OLI means operational land imagery and thematics infrared, because this kind of data have the two type of sensor. One is the optical sensor. OLI is the optical sensor. Another thing is the thermal sensor. Kyunki Landsat 8 ke pehle jo Landsat 7, you can search the Landsat 7, Landsat 6, Landsat 5, Landsat, because wahan pe kya hota hai na, only optical sensor, thermal sensor nahi hai. But updated version mein jo Landsat 8 hai, abhi Landsat 9 bhi available hai, Landsat 8 9. So Landsat 8 9 mein kya kya, operational land imagery jo hai, optical sensor, that is the optical sensor, and that is the thermal sensor, because two type of sensor are there, Landsat 8 mein. Okay, so thermal sensor, if you have any idea, what is the application of the thermal sensor and what is the application of the optical sensor? Because we are talking about the different kind of data series, maximum talking about the optical sensor, like Landsat 1. Landsat is the foreign satellite data, long series satellite data are available in the open source. That means you can download the 72 to 100. अदरवाइज क्या होना, डिफरेंट काइंड ऑफ डेटा जो है लॉन्ग टर्म सीरीज अवेलेबल ओपन सोर्स नहीं है, आपको परचेस करना पड़ेगा. सो डिफरेंट काइंड ऑफ जो Landsat 8 है, इसमें दो टाइप ऑफ सेंसर, एक है ऑप्टिकल सेंसर ऑपरेशनल लैंड इमेजरी, डिफरेंट है थर्मल इंफ्रारेड सेंसर. थर्मल इंफ्रारेड सेंसर एक्चुअली क्या होता है ना, थर्मल इंफ्रारेड सेंसर कैन बी डिटेक्ट टू द टेंपरेचर. सपोज हाउ टू कैलकुलेट द लैंड सरफेस टेंपरेचर, हाउ टू कैलकुलेट द डिफरेंट काइंड ऑफ टेंपरेचर रिलेटेड इंफॉर्मेशन, तो थर्मल इंफ्रारेड सेंसर कैन बी हेल्पफुल. ओके, बट अदर इंफॉर्मेशन लाइक द अर्थ ऑब्जर्वेशन इंफॉर्मेशन, लाइक द लैंड यूज लैंड कवर इंफॉर्मेशन, दैट इज द ऑप्टिकल सेंसर आर वेरी इंपॉर्टेंट. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन मेनली द ऑप्टिकल सेंसर एंड थर्मल सेंसर. Have you any clear हुआ कि नहीं पहले बताओ, क्योंकि देखो ये लेक्चर नहीं है, हम लोग क्लास टेक्निकल क्लास में कोई लेक्चर वगैरह कुछ नहीं है, इंटरेक्शन चाहिए क्लास के साथ, इंटरेक्शन चाहिए. जैसा नॉर्मली रेगुलर क्लास होता है ना, उसी टाइम में इंटरेक्शन करो, अदरवाइज सीख नहीं पाओगी. दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स. ओके, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम प्लीज, अदरवाइज देखो बैठ के नॉर्मली बैठ के ऐसा करके नहीं होता है, ठीक है. सो बीच बीच में कुछ क्वेश्चन है तो पूछो, ठीक है. And this is the ArcGIS platform. This is the ArcGIS platform. So different kind of layer are there. So different kind of band are there. First of all, क्या होता है ना, different kind of the band है. देखो इतना सारा band है, band 1, 2. ये band को क्या करना पड़ेगा? आपको band को एक-एक जो band है, ये single band है. देखो एक open करके देखो, ये जो band है ना, ये single band है. ठीक है? ये क्या है? Single band है. So single band में क्या होता है, तो ये तो black and white image होता है. क्या है? This is the black and white image. That means this is the grayscale image. Because different kind of information you can't extract from this data. So information extract करना चाहिए, तो आपको multi-band data चाहिए. तो multi-band data कैसे होगा? ये जो एक एक single band है ना data, ये single band data को एक साथ merge करके multi-band data होता है. क्या होता है? Multi-band data. So different kind of single band data. So how to compose the multi band data? That is the important things. The how to compose the multi band data. देखो मैं जो already data share करके रखा है satellite data, वो है multi band data, not single data. Single band data means black and white data. उसमें क्या होता है? 0 to 1 होता है, मतलब grey level होता है, grey scale में होता है. But कोई भी color आपको नहीं मिलेगा. But multi band data चाहिए. तो आपको क्या करना पड़ेगा, आर्क टूल बॉक्स, देखो ये रेड कलर का एक आर्क टूल बॉक्स है, वहां पे जाके स्पेशियल एनालिसिस टूल, ऐसा नहीं है स्पेशियल एनालिसिस टूल नहीं है, यहाँ पे जाओ. सो डेटा मैनेजमेंट टूल्स में जाओ. डेटा मैनेजमेंट टूल्स में जाके यहाँ पे देखो रास्टर ऑप्शन में जाके रास्टर प्रोसेसिंग, उसमें जाके कॉम्पोजिट बैंड. पहले क्या करना पड़ेगा, जितना बैंड आप ऐड करना चाहते हैं, मार्च करना चाहते हैं, वो बैंड को पहले क्या करना पड़ेगा, आपको ओपन कर लेना चाहिए.
क्या करना चाहिए, तो बी वन बी टू थ्री फोर फाइव सिक्स जितना आपको इम्पोर्टेंस है वो बैंड को पहले ओपन कर लीजिए, ठीक है। दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स, द ओपन ओपन हो गया वन बैंड नंबर वन टू थ्री फोर फाइव, देन यू कैन क्लिक द कॉम्पोजिट बैंड एंड एक एक करके बैंड को ऐड करो, एक एक करके ऐड करो बैंड वन एंड सीरियल वाइज ऐड करना, सीरियल वाइज दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग, सीरियल वाइज बैंड को ऐड करना चाहिए और एक बैंड नंबर वन जो है उसको ओपन कर लेते हैं, बैंड नंबर बी वन। देखो बी वन सबके पास डेटा है, सब लोग मेरे साथ ट्राई करो, ठीक है, सबके पास डेटा मैं दे के रखा है। सो बी वन इम्पोर्टेंट नहीं है अभी क्योंकि बी वन एक्चुअली कोस्टल बैंड, सो यू कैन रिमूव द बी वन डेटा। ओके तो बी टू सब बैंड एक साथ आप मार्च कर सकते हैं, बट दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग, जो जो आपको चाहिए वो मार्च करो, जो नहीं चाहिए वो मार्च मत करो, कॉन्फ्यूज हो जाओगे ज्यादा। बी थ्री बी फोर बी फाइव बी फाइव सपोज वन बी टू थ्री फोर फाइव सिक्स सिक्स, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो आउटपुट फोल्डर होगा जहाँ पे आपको आपको डेटा रखना है, सेव करना है, वहाँ पे जाके सेव कर लो। ओके कोई भी नाम दो, फोल्डर बनाओ, बनाने के उसका अंदर जाके सेव कर लो, सेव करके अदरवाइज यू कैन रन द डिफॉल्ट मोड ऑल्सो, ओके डिफॉल्ट मोड एक्चुअली सेव इन द सी ड्राइव, बट आपको चाहिए दूसरा ड्राइव में सेव करना है तो यू कैन चेंज द डेस्टिनेशन फोल्डर राइट एंड देन ओके। तो इसके बाद क्या होगा, जो कॉम्पोजिट बैंड है वो कॉम्पोजिट बैंड यहाँ पे आ जाएगा, दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स राइट। That is the important things. जब तक रन नहीं होगा तब तक इसको वेट करो, ठीक है, जब तक रन होके यहाँ पे आएगा तब तक यहाँ पे वेट करना चाहिए, ठीक है। वेट करो, सब लोग कर रहे हैं मेरे साथ, कर रहे हो ना राइट? यस सर। या ट्राई करो, इसलिए मैं डेटा प्रोवाइड किया है, उसमें काम कर सकते हो, इसलिए मैं डेटा प्रोवाइड किया है, ठीक है, जल्दी जल्दी करो। सक्सेस होने के बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप जाएंगे, ठीक है, किसी भी प्रॉब्लम है किसी का रन हो रहा है ना राइट? एनी प्रॉब्लम? देखो दैट इज द कंपोजिट हो गया, एंड देन यू कैन चेंज द फॉल्स कलर मोड, जो फॉल्स कलर होता है ना, स्टैंडर्ड फॉल्स कलर मीन रेड ग्रीन ब्लू। So, आपको पता होना चाहिए कौन सा बैंड में, आपको सही से पता होना चाहिए जो रेड कौन सा है, ग्रीन कौन सा है, ब्लू कौन सा है, क्योंकि ये जो अभी जो है ना वन रेड ग्रीन ब्लू, सो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द लैंसर्ट एट रेड ग्रीन ब्लू जो होता है 5 4 3। तो अभी देखो यहाँ पे जो डिफरेंट काइंड ऑफ वन सेकेंड फाइव फोर थ्री
एक्चुअली आपको बैंड 1 टू 7 मार्च करना चाहिए, 1 टू 7 मिनिमम रिक्वायरमेंट इज 1 टू 7 बिकॉज 1 इज द कोस्टल बैंड बट यू कैन चेंज द बैंड 2 टू 7 बैंड 2 3 4 5 बिकॉज ब्लू ग्रीन रेड नियर इंफ्रारेड शॉर्ट वेव इंफ्रारेड 1 शॉर्ट वेव इंफ्रारेड 2 अप टू 7 बैंड 7 बैंड लेके आपको कंपोजिट बैंड करना है क्योंकि उसको पहले मैं हम लोग क्या किया उसको पहले हम लोग सिंगल बैंड डाउनलोड किया था। ये जो सिंगल बैंड है ये आप डाउनलोड कहाँ से करके लेके आया, यूएसजीएस से लेके आया। एक एक फाइल में आपको मिलेगा, एक एक फाइल B1, B2, B3, B4, B5, B6। देन क्या किया, देन बैंड को मल्टी बैंड में कन्वर्ट किया, सिंगल बैंड कन्वर्ट टू द मल्टी बैंड। हाउ टू कन्वर्ट टू सिंगल बैंड टू मल्टी बैंड यूजिंग द आर्क टूल बॉक्स एंड पेस्ट, दैट इज द डेटा मैनेजमेंट टूल्स एंड यू कैन सिलेक्ट द raster raster and then click the raster processing and composite band. Okay, that is the process and then you can select the b2 b3 b4 ek ek karke band add karo, ek ek karke band add karo jitna band aapko chahiye but at least 2 to 7 or 1 to 7 aapko add karna chahiye, uske baad aapko milega standard false color milega, otherwise standard false color nahi milega. Dekho mera 5 tak kya isliye standard false color actually thoda nahi aaya kyunki वेजिटेशन रेट में आना चाहिए, तो मैं 2 to 5 क्या 6-7 करना चाहिए था, नियर इंफ्रारेड जो शॉर्ट वेव इंफ्रारेड 1-2 वो भी करना चाहिए। तो 1 to 7 बैंड लेके रन करो कंपोजिट बैंड। हैव यू डन एनीबॉडी? किया कहीं? नहीं किया, दैट इज द प्रोसेस। उसके बाद क्या होगा, ये जो इमेज है ना फॉल्स कलर 5-4-3 दैट इज द फॉल्स कलर कंपोजिशन इन द लैंडसैट 8 डेटा बिकॉज जो फॉल्स कलर बैंड होता है ना वो फॉल्स कलर बैंड विल बी चेंज बिकॉज लैंडसैट 7 यू कैन यूज द लैंडसैट 7 डेटा द फॉल्स कलर इज द 4-3-2 फॉल्स कलर मींस स्टैंडर्ड एफसीसी मींस रेड ग्रीन ब्लू but you can select the any kind of FCC 2-4-3 that is the one type of FCC but it's not a standard FCC. Standard FCC is the red green blue but you can change the any kind of false color like 3 so 2-3-3 2-3-2-3-4 this is the one type of false color but it's not a standard FCC so you can select the standard FCC 5-4-3 and in Landsat 7 there is the Landsat 7 standard FCC is the 4-3-2 but this image is the Landsat 8 and Landsat 9 standard false color is the 5-4-3 okay kya karna padega aapko 5-4-3 change karna padega tab uske baad then you will get the false color image okay matlab standard false color image jo hota hai standard false color अदरवाइज कुछ भी सिलेक्ट करो वो भी फॉल्स कलर होता है बट यू कैन सिलेक्ट द सिंगल बैंड 1 बैंड 2 लाइक बैंड 2 लाइक बैंड 3 दिस इज द ग्रे स्केल बैंड 1-1-1 बिकॉज दिस इज द 1 बैंड देखो दिस इज द ग्रे स्केल हो गया जो पहले था एक एक one band number 1 because you can select the same band red same band green same band blue same band then you will get the grayscale data that means single band you can select the 3-2-2-2 then you will get the black and white image that is the grayscale data okay but you can select the 5-4-3 then you will get the standard FCC That is the standard FCC. Standard FCC change होता है. Data wise standard FCC change होता है. जो Landsat 8, 9 में 5-4-3, Landsat 7 में जो होता है 4-3-2-1, like different जो image में होता है ना 4 band होता है, 3 band होता है. Like Landsat, like resource at least 3 Indian satellite data तो 4 band. That means उसका false color क्या होगा? If you have any idea, anybody? जो लिस्ट 3 इंडियन सैटेलाइट डेटा उसका फॉल्स कलर क्या हो सकता है
बोलो, जैसा हम लोग यहाँ पे अभी क्या डिस्कस किया लेंसर रेट में, जो 543 दैट इज अ स्टैंडर्ड एफसीसी मींस रेड ग्रीन ब्लू, लेंसर 7 में जैसा 432, तो लिस्ट 3 में 4 बैंड है, लिस्ट 3 में कितना बैंड है 4, दैट मींस 321 दैट इज द स्टैंडर्ड एफसीसी इज द 321. ओके क्लियर हुआ ये पार्ट, देन वी विल गो द नेक्स्ट पार्ट. अभी क्या किया, डेटा डाउनलोड किया, डेटा डाउनलोड करने के बाद हम लोग क्या किया, डेटा डाउनलोड के बाद बैंड ओपन. ओके सो अभी कंपोज बैंड हो गया ना, राइट, कंपोजिट बैंड हो गया, देन करना है, क्योंकि ये इमेज देखो कितना बड़ा एरिया कवर किया, that is the maximum area covered with the Sundarban island, that is the Sundarban, right, this is the Indian part and this is the Bangladesh part. Okay, and this is the Sagar island, Sagar Kopilmuni, I think everybody knows the Ganga Sagar Mela, everybody knows Ganga Sagar Mela, if you have anybody knows the Ganga Sagar Mela Kopilmuni? No sir. Yeah, this is the famous mela in Ganga Sagar island, Ganga सागर आइलैंड, एक्चुअली वन पार्ट ऑफ द कुंभ मेला. सो दिस एरिया में कहाँ पे देखो मेला जो होता है ना, बहुत लोग आते हैं झारखंड, डिफरेंट काइंड ऑफ यूपी, झारखंड, बिहार, देखो यहाँ पे मेला होता है जो इंसर बे ऑफ बंगाल पास. देखो दिस इज द सागर आइलैंड, दिस इज द सागर आइलैंड, बिगेस्ट आइलैंड इन सुंदरबन. सो देखो यहाँ पे जो कहाँ पे सागर मेला होता है, देखो गंगा सागर मेला जो होता है कपिल मुनि, जो यहाँ पे होता है, यहाँ पे यहाँ ये है एक्चुअली उसका पेस, ये यहाँ पे मेला होता है, सब लोग वहाँ यहाँ पे आता है, क्या करने आता है, नहाने आता है, जो तीर्थ करने होता है ना, जैसा कुंभ में जैसे लोग जाता है सेम, क्योंकि गंगा सागर जो होता है ना वन, जो कुंभ मेला का एक पार्ट होता है यहाँ पे. ओके तो यहाँ पे देखो बे ऑफ बंगाल, दैट इज द बे ऑफ बंगाल. ओके दिस इज द बे ऑफ बंगाल, this is the Sundarban part, this is the Indian part, this is the some in, this is the Indian part, and this portion is the under Bangladesh, this is the Sundarban, and at least 500 islands are there, small island, mainly the maximum area is the reserve forest are there. Okay to hum log ka jo kaam hai extraction karna hai, kyunki is ye bada area mein hum log kaam nahi karna hai, land tumhe jo kaam karna hai ek chhota area mein karna hai, like the इस एरिया में मुझे करना है. तो ये इस एरिया में कैसे, हाउ टू एक्सट्रैक्ट, कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, ये जो बड़ा डेटा है, ये बड़ा डेटा से हम लोग कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, क्या प्रोसेस है उसका, तो ये करने के लिए आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा, स्पेशल एनालिसिस टूल्स. देखो स्पेशल एनालिसिस टूल्स में जाओ, एक्सट्रैक्शन, ये जो आर्क टूल बॉक्स है, इज वेरी इंपॉर्टेंट टूल बॉक्स इन जीएस प्लेटफॉर्म्स, आर्क जीएस प्लेटफॉर्म्स. देखो स्पेशल एनालिसिस टूल्स में जाके एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन, देन एक्सट्रैक्शन बाई मार्क्स, वहाँ पे जाके एक्सट्रैक्शन बाई मार्क्स में जाओ, वहाँ पे जाके क्या करना पड़ेगा, इनपुट देना पड़ेगा रास्टर, कौन सा इमेज, ये जो इमेज जो हम लोग कॉम्पीट किया, कॉम्पोजिट किया, अभी मल्टी वैन, दिस इज द मल्टी वैन डेटा, एंड दिस इज द, ये जो डेटा है ना ग्रे स्केल, दिस इज द सिंगल वैन डेटा, एंड दिस इज द मल्टी वैन डेटा. ओके राइट, एंड दिस यू कैन क्लिक द एक्सट्रैक्ट बाई मार्क्स, एंड देन यू कैन सिलेक्ट द मल्टी वैन डेटा, दिस इज द मल्टी वैन डेटा LC08 समथिंग, and then you can select the vector data, this is the area of interest, study area map, this is the study area shape file, howda shape file, howda district shape file. So input raster mein kya karna padega, multi van data input dena padega, next jo input hai vector data actually input hoga, jo study area wise data extraction hoga, kya hoga, study area wise data extraction hoga. Then you can select the destination folder, jahan pe aapko output rakhna hai वहाँ पे जाके सेव करो, आउटपुट जहाँ पे रखना वहाँ पे जाके यू कैन सेव, चेंज, यू कैन चेंज द एनी काइंड ऑफ डेस्टिनेशन फाइल, लाइक ई ड्राइव, डी ड्राइव, एफ ड्राइव, व्हाट एवर यू विल प्रेफर, अदरवाइज आपको डेटा कहाँ पे सेव हुआ कि नहीं आपको पता नहीं चलेगा, तो यू मस्ट चेंज द आउटपुट फोल्डर. ओके यू मस्ट बी चेंज द आउटपुट फोल्डर, अदरवाइज यू कांट फाइंड आउट द डेटा स्टोरेज, कहाँ पे डेटा स्टोर हुआ, कौन सा फोल्डर में हुआ, कौन सा लोकेशन में हुआ, आपको पता नहीं चलेगा. ओके देन ओके
देखो जब तक रन नहीं होता यहाँ पे क्लिक मत करो। देखो अभी देखो अभी क्या हुआ, ये देखो आ गया क्या हुआ, देखो एक्सट्रैक्शन होके पूरा, पहले इसको ऑफ कर देते हैं, ओके जस्ट अन, देखो एक्सट्रैक्शन ओनली क्या हुआ, ओनली ये जो स्टडी एरिया था उसी स्टडी एरिया में आया है। देखो एक्सट्रैक्ट हो गया, एक्सट्रैक्शन हो गया, देखो हैव यू डन एनीबॉडी, क्या कोई बोलो बोलो कुछ तो बोलो। नो सर, सर विल यू प्लीज शो इट अगेन वन मोर टाइम, extract by marks, right sir, please show it once more, we are unable which one, to do which one, which one sir, extract by marks, yes sir, extraction part, yeah okay, go to the arc toolbox, this is the arc toolbox folder, okay, then go to the special analyst tools, special analyst tools, next extraction, this is the extraction, then extract by mask, extract by mask, click karne ke baad kya hoga, ye viewer aa jayega, kya hoga ye viewer, viewer will become, dekho viewer aa gaya, isme input jo raster hoga, input raster mein kya dena padega, satellite data, kaun sa satellite data, multi band satellite data, hello, yeah ha shatida, actually extract by mask is not enabled here, okay extract by mask not enable here, so you can okay go to the custom, go to the custom and extraction, yahan pe jaake jitna tools hai sabko click karo, acha ye licensed version mein hi hota hai kya extract by mask, nahi any version, any kind of version, ha to isme wo click kar rahe hain to license ka aa raha hai na, नहीं लाइसेंस देखो ये इसमें क्लिक किया, सब क्लिक है, एक बार देखो सारा क्लिक करो, हाँ। जितना टूल्स है यहाँ पे क्लिक कर दो, जितना टूल्स है, हाँ, अब हो रहा है चलो, एक्चुअली उसमें क्लिक नहीं था, हाँ वही नहीं था क्लिक, इसीलिए ओके किया एक्सटेंशंस में ना, या यहाँ पे जाओ, यहाँ पे कहाँ पे कस्टमाइज में जाके एक्सटेंशन, राइट, या कस्टमाइज में जाके एक्सटेंशन, तो उसके बाद मिल जाएगा, ओके, दिस इज द एक्सट्रैक्ट माय मार्क्स, देन यू कैन इनपुट द मल्टी बैंड डेटा, दिस इज द मल्टी बैंड डेटा मीन डिफाइंड काइंड ऑफ बैंड आर देयर लाइक रेड ग्रीन ब्लू नियर इंफ्रारेड शॉर्ट वेव इंफ्रारेड 1 2, सिंगल बैंड मत दो, सिंगल बैंड में क्या होगा ना, ब्लैक एंड व्हाइट डेटा आ जाएगा, ब्लैक एंड व्हाइट डेटा एक्सट्रैक्ट होके आ जाएगा, दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये तो एक्सट्रैक्शन है, जो भी रास्टर डेटा इसका अंदर इनपुट होगी वो एक्सट्रैक्ट करके निकल देगा, देन यू कैन सिलेक्ट द सेव फाइल, बिकॉज एक रास्टर फाइल चाहिए, एक रास्टर और एक वेक्टर, अच्छा एक क्वेश्चन बताओ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रास्टर डेटा एंड वेक्टर डेटा, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग, पहले ये क्लियर करो, नहीं तो पता नहीं चलेगा कौन सा रास्टर है कौन सा वेक्टर है, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग, बोलो रास्टर डेटा एंड वेक्टर डेटा का डिफरेंस क्या है, एनीबॉडी, sir raster data deals with sir pixels and vector data it does not pixelate sir, like it is linear data, yeah, what kind of data, does not pixel data but what kind of feature are there, vector data mein kya hota hai, kaun sa file use hota hai, kaun sa data, bolo raster data jaisa pixel hota hai, vector data mein pixel nahi hota hai, to usme kya hota hai, that means वेक्टर डेटा मींस पॉइंट लाइन पॉलीगन देके जो डेटा क्रिएट होता है वो है वेक्टर डेटा, राइट, यस सर, या दैट मींस सपोज ये देखो यहां पे देखो ये है रास्टर डेटा, रास्टर डेटा में क्या होगा, पिक्सेल मस्ट बी रहेगा, देखो पिक्सेल रहेगा, दैट मींस ये 1 पिक्सेल 1 पिक्सेल, दैट इज द, मैं बोला था ना पहले क्लास स्टार्ट शुरू से, मैं क्या बोला था, व्हाट इज स्पेशल रेजोल्यूशन, Landsat 8 में स्पेशल रेजोल्यूशन इज 30 मीटर,
What do you mean by 30 meter man? ये जो one pixel है ना, one pixel ग्राउंड में 30 मीटर कवर किया, तो नेक्स्ट पिक्सेल भी 30 मीटर कवर करेगा, नेक्स्ट पिक्सेल भी करेगा, दैट इज द थिंग. सो दैट इज द रास्टर डेटा. रास्टर डेटा मेनली रिप्रेजेंट द पिक्सेल फॉर्मेट, एंड पिक्सेल रिप्रेजेंट द रो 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 कॉलम, एंड इसका अंदर जो वैल्यू होता है उसको क्या बोलता है? एनीबॉडी? इसका अंदर जो वैल्यू होता है उसको क्या बोलता है? एक तो रो है, एक कॉलम है. What is pixel? एक रो है, एक कॉलम है, उसका अंदर जो वैल्यू होता है उसको बोलते हैं DN वैल्यू. DN means digital number, जो सैटेलाइट डेटा कलेक्ट किया था, सैटेलाइट जो डेटा कलेक्ट किया था उसको बोलते हैं DN नंबर. DN नंबर इसका अंदर होता है. सो DN नंबर, तो दैट इज द पिक्सेल. तो रास्टर डेटा में हमेशा क्या होगा? हमेशा पिक्सेल होगा. बट वेक्टर डेटा क्या होगा? वेक्टर डेटा में पिक्सेल नहीं होगा, पॉइंट लाइन एंड पॉलीगॉन देखे, दैट इज द वेक्टर डेटा. दिस इज द हावड़ा डेटा जो है ना, ये वेक्टर डेटा, ये ओनली क्या है? पॉलीगॉन. क्या है? पॉलीगॉन. बिकॉज पॉलीगॉन रिप्रेजेंट द एरिया, लाइन रिप्रेजेंट द लेंथ, पॉइंट रिप्रेजेंट द लैंडमार्क. सपोज किसी भी लैंडमार्क आपको आइडेंटिफाई करना है, आपको पॉइंट यूज करना पड़ेगा. आपको रोड ड्रॉ करना पड़ेगा, रोड चाहिए, रेलवे चाहिए, तो आपको लाइन यूज करना पड़ेगा. बट आपको एरिया कवरेज चाहिए, एरिया कवरेज क्या चाहिए? एरिया कवरेज, दैट इज द पॉलीगॉन. देखो ये पॉलीगॉन है क्योंकि इसको एरिया चाहिए, कवरेज, एरिया मिलेगा आपको. एक जो ये है, क्या है ये? डिस्ट्रिक्ट मैप है. डिस्ट्रिक्ट के अंदर क्या है? डिफरेंट काइंड ऑफ ब्लॉक आर देयर. देखो डिफरेंट काइंड ऑफ ब्लॉक आर देयर, दिस इज द ब्लॉक. तो एक एक ब्लॉक में आपको एरिया मिलेगा. सो एक पॉलीगॉन, तो यू कैन क्रिएट दिस काइंड ऑफ डेटा. एक पॉलीगॉन, सपोज ये तो डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री है, क्या होगा? एक डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री. देखो ऐसा एक डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री है, तो यहाँ पे डिफाइन काइंड ऑफ ब्लॉक आर देयर. तो यू कैन यूज द वेक्टर डेटा एंड रास्टर डेटा, देन गो एक्सट्रैक्ट बाय मार्क्स, इनपुट द रास्टर मल्टीबैंड रास्टर डेटा, देन इनपुट द हावड़ा, ओके, एंड देन यू कैन सिलेक्ट द डेस्टिनेशन फाइल, मतलब कहाँ पे डेटा स्टोर होगा, वहाँ पे जाके ये जाके ड्राइव चेंज करके वहाँ पे फोल्डर में के अंदर जाके इन्फॉर्मेशन देके सेव करो, देन ओके. जब तक रन कंप्लीट नहीं होगा उसमें दूसरा क्लिक मत करो, हैंग हो जाएगा, हैंग हो जाता है. तो ये थोड़ा मेंटेन करना पड़ेगा, ओके. देखो अभी एक्सट्रैक्ट होके आ गया, देखो एक्सट्रैक्ट होके आ गया, देखो एक्सट्रैक्ट हो गया. क्लियर? यस सर. तो ये सैटेलाइट इमेज है, ये एक सैटेलाइट इमेज है, उसको हम लोग क्या किया? कॉम्पोजिट बैंड किया था. किस कहाँ पे जाके? डेटा मैनेजमेंट टूल्स में जाके हम लोग क्या किया था? डेटा मैनेजमेंट जाके रास्टर, रास्टर में जाके रास्टर प्रोसेसिंग, वहाँ पे जाके कॉम्पोजिट बैंड, ओके, ये किया. देन हम लोग क्या किया? एक्सट्रैक्ट किया. स्टडी एरिया वाइज आपको एक्सट्रैक्ट चाहिए, है ना? स्टडी एरिया वाइज आपको एक्सट्रैक्ट चाहिए, दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स, ओके. ये एक स्टेप हो गया, ठीक है. तो इसका हम लोग रिमूव कर देते हैं. अभी दूसरा एक काम है, एक ये जो अभी सैटेलाइट देखा है, दिस इज द अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट डेटा. अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट मींस लैंड यूज, लैंड कवर रिलेटेड जितना इंफॉर्मेशन है ना. सपोज आपको एग्रीकल्चर लैंड चाहिए, वेजिटेशन चाहिए, फॉरेस्ट चाहिए, वेट लैंड चाहिए, बैरन लैंड चाहिए, डिफरेंट काइंड ऑफ जो अर्थ ऑब्जर्वेशन इन्फॉर्मेशन यू कैन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम दिस डेटा सेट. अभी जो दिखाऊंगा ना, जो भी अभी शो होगा वो भी एलिवेशन डेटा, दैट इज द डीएम फाइल. डीएम फाइल मींस डिजिटल एलिवेशन मॉडल. मैं ऑलरेडी सबको रिमूव कर दो, जो काम हो गया इसको रिमूव कर दो. अभी देखना है जो डिजिटल एलिवेशन मॉडल, एक डेटा देके रखा है, देखो उसको, देखो बहुत बड़ा है, बट मैं एक छोटा वर्सन लेके दिखा रहा हूँ, ठीक है. बट तुम लोग के पास बहुत लोअर गंगा पार्ट है. लोअर गंगा मीन्स द मालदा, वेस्ट बंगाल का जो लोअर पार्ट होता है ना, मालदा टू बे ऑफ बंगाल जो एरिया होता है, कवरेज इतना एरिया है, ये एक छोटा पार्ट है. तो दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स. तो डीएम फाइल, डिजिटल एलिवेशन मॉडल, डीएम फाइल में हमेशा क्या होता है ना, ओपन सोर्स डीएम में, हमेशा याद करो, ओपन सोर्स डीएम में जो डेटा वैल्यू होता है ना, ओपन सोर्स में बहुत एरर होता है. देखो ये जो एरिया है, ये एरिया में -19 एलिवेशन, मतलब अच्छा एक बात बताओ, कहाँ पे जीरो वैल्यू होता है? कहाँ पे जीरो वैल्यू होता है?
एलिवेशन मतलब लैंड में हम लोग रिप्रेजेंट करता है, बट जब वाटर में जाता है उसका नाम क्या होता है, क्या होता है बोलो एनीबॉडी? एलिवेशन लैंड में रिप्रेजेंट करता है जब वाटर में जाता है, राइट? बिकॉज इज अ माइनस मीन्स, माइनस मीन तो वाटर, माइनस मीन्स इतना माइनस मीन में जहाँ पे वाटर है तो उसका एलिवेशन का ऑल्टरनेटिव नेम कहाँ पे होता है? वाटर एलिवेशन तो हम लोग नहीं बोलते, क्या बोलते बताओ एनीबॉडी? बात करो कोई भी एक, ओनली एक स्टूडेंट ही रिप्लाई दे रहा है, बात करो कुछ भी एनीथिंग डिस्कस करो, अदर इज सीख नहीं पाओगे, रिवर्स सेंसिंग ऐसा सीख नहीं पाओगे सर. -19 इट विल बी बिलो सी लेवल. या दैट मींस एलिवेशन लैंड में जो एलिवेशन होता है, वाटर में क्या होता है? वाटर एलिवेशन हम लोग नहीं बोलते, उसका ऑल्टरनेटिव नेम क्या होता है बोलो? रिप्रेजेंट होता है वाटर में. सपोज बे ऑफ बंगाल का डेप्थ, वाटर डेप्थ दैट मींस डेप्थ. जो एलिवेशन लैंड में होता है ना वो सेम चीज जब वाटर में होगा उसको बोलते हैं डेप्थ, नॉट एलिवेशन. वाटर एलिवेशन हम लोग नहीं बोलते, वाटर डेप्थ दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग्स. तो माइनस 19 एक यू में बता रहा हूँ, माइनस 19 जो है हमेशा लोग ब्लाइंडली काम करते, डेटा डाउनलोड कर लिया ऐसा ही काम कर रहे हो, ऐसा नहीं है. पहले डेटा को चेक करना पड़ेगा. ओपन सोर्स आप डेटा यूज कर रहे हो मतलब ह्यूज नंबर ऑफ एरर देयर, ह्यूज नंबर ऑफ एरर दैट मीन्स माइनस 90 ये जो डेटा है ना, ये डेटा माइनस 90 है कि नहीं आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल अर्थ में जाके देखना पड़ेगा. मैं ऑलरेडी गूगल अर्थ में कन्वर्ट करके दिया है. तो हाउ टू कन्वर्ट रास्टर टू गूगल अर्थ, गूगल अर्थ में इसको लेके जाना है. तो कैसे लेके जाऊंगा, क्योंकि वहां पे जाके हमको चेक करना पड़ेगा जो लोअर वैल्यू है माइनस 19, माइनस 19 मतलब बे ऑफ बंगाल के बहुत अंदर होगा तो वहां पे एरर आ गया. ये तो लैंड है, पूरा लैंड में है तो कैसे माइनस 19 आएगा? तो मैक्सिमम मैं देखा है कोई भी चेक नहीं करते, ऐसे ही डेटा डाउनलोड करके काम करके रिप्रेजेंट करो. लैंड में दिखा रहा है वहां पे दिखा रहा है माइनस 30, माइनस 20. लैंड में माइनस 20 होगा? माइनस 1-2 भी नहीं होता है लैंड, किसी भी लैंड के अंदर जो वाटर बॉडीज होता है. तो कैसे होगा? तो पहले इसको ये जो रास्टर इमेज को गूगल अर्थ में लेके जाओ. दैट इज द पॉइंट, कन्वर्सन बिटवीन रास्टर टू गूगल अर्थ. गूगल अर्थ जो सपोर्ट करता है उसको बोलते हैं केएम फाइल. दिस इज द कन्वर्सन टूल्स में जाओ, कन्वर्सन टूल्स में जाके टू केएमएल. केएमएल मींस क्या होता है? केएमएल इट्स ए फाइल फॉर्मेट. किसका फाइल फॉर्मेट है? गूगल अर्थ का फाइल फॉर्मेट. गूगल अर्थ सपोर्ट करता है गूगल अर्थ. तो लेयर टू केएमएल सिलेक्ट करो, केएमएल रास्टर दो. जो अभी मैं डेम दिया तुम भी दे सकते हो, बट ऑलरेडी मैं कन्वर्ट करके रखा है डेम फाइल, देखो केएमएल में, बट अभी भी चेक कर सकते हो. तो यू कैन ऑल्सो सिलेक्ट द वेस्ट बंगाल, जो लोअर गंगा रिवर बेसिन का मैं डेम देख के रखा है उसको यूज कर सकते हो. देन इनपुट एंड देन डेस्टिनेशन फाइल. देन यू कैन सिलेक्ट द ऑप्टिकल स्केल, दिस इज द विजुअल. ऑप्टिकल मीन्स द विजुअल. सो यू कैन सिलेक्ट, दिस इज द ऑप्शनल ऑप्शन, दिस इज द ऑप्शनल. आप दे सकते हो 1, दिस इज द स्केल फैक्टर एक्चुअली. आप नहीं भी देख सकते हो, देख गया. बट आपके एक इसको क्या करना, मैं एक बोला था ना, पहले आपको डेस्टिनेशन फाइल सिलेक्ट करना पड़ेगा. डेस्टिनेशन फाइल आप जब तक नहीं सिलेक्ट कर रहे हो इसको ढूंढना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा. सी ड्राइव में जाके ऐसा स्टोर होता है वो डेटा आपको नहीं मिलेगा, ठीक है? तो ऐसा रखो जहाँ पे हम लोग ढूंढ सकते. तो मेरा यहाँ पे केएमएल फाइल्स, केएमएल फाइल, गो टू द केएमएल्स, केएमएल दिस इज गूगल अर्थ. करो तुम लोग भी करो, वहाँ पे डेटा ऑलरेडी मैं देख के रखा है. हेलो, या हाँ श्रुति दा, 2 केएमएल फाइल इज नॉट विजिबल हियर. 2 पे केएमएल, 2 केएमएल कन्वर्सन टूल, कन्वर्सन वहां पे देखो आरडीएस में जो भी है फाइल n22. अच्छा n22 ये फाइल जो आपने ओपन करके रखा है ना? हां नहीं ये जो है ये फाइल है ना, हां उसके अंदर नहीं है. वहां पे जो फाइल मिलेगा मैं जो दिया है, ठीक है, वो है ये इसका अंदर. देखो डीएम फाइल के अंदर, डीएम इसका अंदर, डीएम के अंदर ये जो फाइल है ओपन करो. हां डीएम फाइल के अंदर दे है ये, मैं छोटा वर्जन लेके दिखा रहा हूं, वहां पे थोड़ा बड़ा एरिया है, ठीक है? अच्छा डीएम फाइल के अंदर वो ओपन करेंगे, एक मिनट ओपन कर रहे हैं. डीएम फाइल के अंदर ओपन, हां ये बड़ा फाइल, हां वो है, हां उसको ओपन करो, ओपन करो यहां पे, ओपन हो गया. ओके देन कन्वर्सन टूल्स, आर टूल बॉक्स में जो कन्वर्सन है वहां पे जाओ. 2 केएमएल नीचे, या 2 केएमएल, 2 केएमएल में लेयर 2 केएमएल,
लेयर टू केएमएल में यहाँ पे इनपुट दो, ये जो डीएम फाइल को पहले इनपुट दो, उसके बाद देन यू कैन सिलेक्ट द आउटपुट फोल्डर, ठीक है, जहाँ पे आप स्टोर करना चाहते हो वहाँ पे जाके स्टोर करो, ठीक है। रन जब तक नहीं हो रहा, देखो रन होके आपको केएमएल में कन्वर्ट हो जाएगा, जहाँ पे सेव किया वहाँ पे जाके क्लिक करो, जाकर के क्लिक करो केएमएल, क्योंकि मैं केएमएल में कन्वर्ट क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स, बिकॉज एवरीबॉडी जो डेटा आप डाउनलोड किया है ऑनलाइन से, बिकॉज वो ऑप्शन ये होता है ओपन सोर्स डेटा होता है, और ओपन सोर्स डेटा में बहुत देर रहता है, बट ब्लाइंडली काम मत करो, ब्लाइंडली काम ऐसा बहुत मैं देखा है, मैक्सिमम स्टूडेंट जो भी है डाउनलोड किया काम किया, बट ऐसा नहीं होता है, उसमें माइनस 19 अभी मैं प्रूव करूंगा, जो वहां पे माइनस 19 डेप्थ ही नहीं है, इतना वैल्यू ही नहीं है, माइनस 19 कहां पे होगा अभी दिखा रहा हूं, देखो। तो अभी हम लोग जो ये जो इमेज आया इसको क्या करना पड़ेगा, टिल हो गया, टिल को रिमूव करने के लिए व्यू में जाओ, गूगल अर्थ जो है व्यू, व्यू में जाके रिसेट टिल रिसेट करो, रिसेट करने से ऐसा आ जाएगा, ठीक है। ओके, यहाँ पे जाके देखो माइनस, देखो ये जो मैं इमेज दिया ना, यहाँ पे मैक्सिमम जो एलिवेशन लोअर एलिवेशन है, देखो ऐसा चेक करके नीचे लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड एलिवेशन दिखा रहा है, वहां पे जाके चेक करो, ऐसा करके चेक करना पड़ेगा पूरा, जो लोअर एलिवेशन कितना है 17, मतलब मैक्सिमम 10-12 है मिनिमम, मतलब लोअर एलिवेशन है, बट यहाँ पे क्या दिखा रहा था माइनस 19, मतलब कितना एरर है सोचो, कितना एरर, तो माइनस 19 एक्चुअली कहाँ पे दिखा रहा है, देखो वो भी देख सकते हो, माइनस 19 देखो कहाँ पे दिखा रहा है, देखो माइनस यहाँ पे माइनस 19 है यहाँ पे। हेलो श्रतिदा, एक्चुअली गूगल अर्थ डाउनलोड नहीं किया हुआ है। ओके गूगल अर्थ में ये ओपन करेंगे फाइल वो वाला, हाँ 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 गूगल अर्थ में ओपन करेंगे, गूगल अर्थ इंस्टॉल कर देना, ठीक है, आज कर लेंगे। हाँ तो गूगल अर्थ में ओपन करने के बाद आपको ये जो माउस है इसको देख के चेक करना पड़ेगा, देखो नीचे एलिवेशन दिखाई दे रहा है, नीचे ये देखो ईएलईवी दिखाई दे रहा है सबको, ईएलईवी माइनस, जहां पे आपको यू कैन चेक, ऐसा करके आपको चेक करना पड़ेगा जो यहां पे हायर एंड लोअर एलिवेशन कितना है, देखो यहां पे जाके चेक कर सकते हो, तो यहां पे चेक करके जो मिल रहा है ना 10-12 है लोअर एलिवेशन है, बाद वहां पे क्या दिख रहा है 19 माइनस 19, मतलब कितना एरर सोचो, कितना एरर, और माइनस 19 कहां पे हो रहा है यहां पे माइनस 19, तो ब्लाइंडली काम मत करो, क्योंकि मैं देखा है जो भी डेटा डाउनलोड किया है वही डेटा लेके रिप्रेजेंट करके सब लोग निकल जा रहा है, कि एलिवेशन बोलो, एलिवेशन दिखा रहा है लैंड में दिखा रहा है माइनस 10 माइनस 12 माइनस 13 माइनस 30, तो कितना गलत है, तो पहले इसको वेरिफिकेशन करो, ठीक है, दैट इज द प्रोसेस। तो ये जो एरर है, एरर अच्छा एक मिनट, जैसे इस तरह का एरर मिला, पता हाँ, चल गया कि डेटा में एरर है, नहीं मैच हाँ, कर रहा है, तो उसका सॉल्यूशन फिर क्या होगा? हाँ, वहाँ पे एक मिनिमम सॉल्यूशन है जो मैं दिखा रहूंगा, दूसरा सॉल्यूशन बहुत लेंदी है, बहुत इजी वाला सॉल्यूशन, हाँ इजी वाला जो सॉल्यूशन है, तो मिनिमम एरर निकल जाएगा यहाँ पे, ये जो एरर होता है ना एक्चुअली डिफ्रेक्शन होता है, क्या होता है सैटेलाइट का जो एटमॉस्फेरिक प्रॉब्लम होते हैं उसी टाइम में ये एरर आ जाता है, दैट इज द डिफ्रेक्शन जोन, तो इसी इमेज में कुछ कुछ एरिया में क्या होता है डिफ्रेक्शन जोन आ जाता है, इसलिए माइनस वैल्यू आ जाता है, एक्चुअली माइनस वैल्यू वहां पे नहीं है। तो ये रिमूव करने के लिए कहां पे जाना पड़ेगा, गो टू द स्पेशल एनालिसिस टूल्स जो है ना, यहां पे जाके हाइड्रोलॉजी, हाइड्रोलॉजी में जाओ, हाइड्रोलॉजी स्पेशल एनालिसिस टूल्स में जाके गो टू द हाइड्रोलॉजी ऑप्शंस, देन क्लिक द फील, फील इज द one type of options fill, because fill क्या होता है, fill जो error होता है ना minimum error उसको remove करता है, so you can select the your DM file, देखो DM file में select करो, फिर output नाम दो, नाम देके optional date value not required, optional देके import करो,
वो भी देखो वहां पे भी वेस्ट बंगाल का जो ये है वो भी एरर है, माइनस समथिंग है वहां पे। देखो कितना, मैं ये पहले कर लेता हूं उसके बाद डिस्कस करता हूं। तो सब लोग करो, देखो मिनिमम एरर, देखो मिनिमम कितना आया, कितना आया यहां पे, देखो मिनिमम था -20, एरर रिमूव होके आया है -2, तो मिनिमम एरर रिमूव हो गया। देखो डेटा में डिफरेंस दिखाई दे रहा है, तो आपको जूम करके दिखाई दे। ठीक है, तो मिनिमम एरर रिमूव हो गया, दैट इज द प्रोसेस फील किया है वहां पे वेस्ट बंगाल में। हम लोग कहता वेस्ट बंगाल वही सेम प्रोसेस फील फील, ये जो वेस्ट हां ये देखो फील hydrology of sun spacer analysis tools mein jaake hydrology then go to the field of sun field field mein jaake input do dem file output na karo okay -83 par 83 west bengal jo ye na 83 nahi hai pura land area hai kya okay aur ek cheez hamesha yaad rakho jab google aata hello kya हाँ इसमें -83 आ रहा है वेस्ट बंगाल वाला जो है हाँ, तो उसको रिमूव करो फील में जाके इनपुट दो, फील में जाके इनपुट डेम फाइल इनपुट किया एंड देन गो टू द आउटपुट सरफेस रास्टर जो है रास्टर में आउटपुट रास्टर नाम दो, नाम देके ओके करो ना आता है देखते हैं रिमूव करके। दिस द इजीएस्ट प्रोसेस, मिनिमम जितना हो सके एरर हो जाएगा। उसके बाद आपको ये डीएम फाइल जो है उसको यूज करना चाहिए, उसका पहले मत करो, फिर भी एरर है ये हमें बट जब रिप्रेजेंट कर रहे हो कहीं पे प्रेजेंटेशन दे रहे हो जो भी है रहा, इसको मिनिमम एलिवेशन को रिनेम करो लोअर एलिवेशन। या प्रतिदा क्या इसमें एक्सटेंशन में कुछ डालना है आउटपुट फाइल में, आउटपुट फाइल जहां पे रखेगा वहां पे नाम देगा, अदरवाइज डिफॉल्ट में रख के ओके कर सकते हो। एक्सटेंशन कुछ रखना है ना, बस नाम दे करके कर। नहीं एक्सटेंशन हमेशा रखना पड़ेगा आपको, अदरवाइज वो डेटा नहीं मिलेगा। सपोज वहां पे जाके सी डी ड्राइव में जाओ, डी ड्राइव में जाके फोल्डर सिलेक्ट करो, उसके बाद नाम दो। डिफॉल्ट में आप ऐसा रन करोगे ना बाद में आपको डेटा नहीं मिलेगा, आप ढूंढ नहीं पाओगे कहां पे सेव हुआ। देखो अभी एरर रिमूव होके आया है, देखो कितना डेटा, देखो कितना डेटा डिफरेंस हुआ, देखो डेटा का रिजोल्यूशन देखो, थोड़ा फॉलो करो पता चल जाएगा। देखो पीवीआर प्रेजेंट -4 आ गया, तो -4 दिस इज द प्रोसेस ओके। कोमल कंटिन्यू होगा कि बंद होगा आप कैसा प्रेफर करेंगे? देखो मेरा प्रेफर नहीं है मतलब मेरा तो कोई अभी नहीं है, आप लोग जितना जब तक क्योंकि बहुत टाइम से हो रहा है तो सब लोग इंटरेस्ट भी नहीं हो सकता है ना, दैट इज द दैट्स व्हाई आई वांट। अच्छा आज गूगल अर्थ वाला इंस्टॉल करके रख देते हैं। गूगल अर्थ में मैं ज्यादा नहीं दिखाऊंगा, आई थिंक गूगल अर्थ नेक्स्ट ए है दिखाएगा, ठीक है थोड़ा जो है गूगल अर्थ वो भी देख। पर और एक चीज है गूगल अर्थ का, और एक चीज मैं दिखा देता हूँ, जस्ट कुछ नहीं है, जस्ट एक चीज हमेशा याद रखो, दिस द ये जो डीएम आ गया बट इसको आपको ट्रांसपेरेंट करना पड़ेगा, तब आपको पूरा ये जो गूगल अर्थ के साथ मैच कर पाओगे। कैसे ट्रांसपेरेंट टू द ऑप्शंस, दिस ऑप्शन में जाके जस्ट ये देखो गूगल अर्थ के साथ पूरा मैच हो जाएगा, देखो दिस द ऑप्शंस ट्रांसपेरेंट करके आपको देखना पड़ेगा ऐसा, ठीक है मैच हो रहा है। या तो ये ऐसा चेक करना पड़ेगा देखो आपका रिवर आर जो क्योंकि अगर हां बोलो एरर है मैच नहीं हो रहा है तो कुछ पता चलेगा इसमें। हाँ क्योंकि इसमें जो पता चलेगा वो यहाँ से पता चलेगा, ऐसा चेक करना पड़ेगा। नीचे एलिवेशन दिखाई दे रहा है ना, राइट एलिवेशन ये देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कमल, हाँ देख रहा है। तो क्या करना पड़ेगा ना, यू कैन चेक, ऐसा चेक करना पड़ेगा आपको चेक करके आपको देखना पड़ेगा जो मिनिमम एलिवेशन कितना है, -19 ह्यूज डिफरेंस बिटवीन ह्यूज। तो ये चीज आपको रिमूव करना ही पड़ेगा, अदरवाइज उसी डेम आप यूज कर रहे हैं
तो आपको माइनस में वैल्यू आ जाएगा आया हाँ, वही यूज हाँ, करेंगे है ना हाँ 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 वही यूज करेंगे वही यूज करेंगे तो अभी क्या है अभी ये जो डीएम फाइल है तो हाउ टू प्रिपेयर द एलिवेशन मैप एलिवेशन मैप कुछ नहीं है डीएम ऑलरेडी है इसको एरर रिमूव करो एरर है तो नेक्स्ट जस्ट क्लासिफाई कर दो उसमें जस्ट क्लासिफाई राइट क्लिक प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज में जाके क्लासिफाइड सपोज यू कैन सिलेक्ट द 5 क्लासेस 10 क्लासेस व्हाटएवर यू विल प्रेफर एंड देन यू कैन चेक यू कैन क्लिक द कलर सेट एंड ओके देखो दैट इज द एलिवेशन मैप तो हमेशा ये चीज याद रखो देखो इसको जब आप रिप्रेजेंट करो यू कैन रिप्रेजेंट दिस काइंड ऑफ मैप यू कैन मस्ट बी रीनेम रीनेम अदरवाइज बाहर बाहर का जो आदमी है ना जो देखेगा आपको गाली देगा तो इसमें मिनिमम माइनस फोर कैसे आ गया इतना माइनस मिनिमम माइनस फोर हटा के जो नेक्स्ट वैल्यू है ना उसको एक काम को तो लेस देन 54 ठीक है तो लेस देन 54 तो मिनिमम ये सही है ये रिप्रेजेंट करोगे तो सही है हाँ सही है हाँ क्योंकि माइनस वैल्यू आपको याद रखना पड़ेगा डेम में मैक्सिमम डेम जो ओपन सोर्स है उसमें माइनस वैल्यू है बट आप जब रिप्रेजेंट करो एलिवेशन स्लोप जो भी है उसमें माइनस नहीं आना चाहिए क्योंकि वहाँ पे वाटर ही नहीं है जब माइनस तब होगा जब मतलब सी का कुछ पोर्शन आया है बट वाटर बॉडी जो है बड़ा वाटर लॉन्ग वाटर बॉडी है जिसका डेप्थ मिनिमम है उसमें हो सकता है सपोज आपको पता है सपोज चील का जो लेग है इन बॉडी सा वहाँ पे मैक्सिमम डेप्थ 3 meters मैक्सिमम डेप्थ 3 तो वहाँ पे माइनस 3 उसी एरिया में आ सकता है मैक्सिमम माइनस 3 बिकॉज चील का डेप्थ इज द मैक्सिमम डेप्थ इज द माइनस 3 तो ऐसा कुछ रीजन होगा जैसे डैम बैरेज में है कुछ डेप्थ होगा बट अदरवाइज डैम नहीं है बैरेज नहीं है कुछ नहीं है तो नॉर्मल लैंड है बट नॉर्मल रिवर है उसमें ज्यादा डेप्थ नहीं होता है नॉर्मली तो ये चीज हमेशा याद रखो वो एरर है तो उसको गूगल अर्थ के साथ टैली करो मार्च करो क्योंकि क्या होता है गूगल अर्थ क्या होता है इसे रियलिस्टिक ओपन प्लेटफॉर्म रियलिस्टिक प्लेटफॉर्म रियल टाइम प्लेटफॉर्म होता है रियल टाइम 10 days अंतर उसका अपडेटेड होता है गूगल अर्थ का जो रिजोल्यूशन होता है ना 18 meters तो हमेशा रियल टाइम प्लेटफॉर्म के साथ सैटेलाइट इमेज को आपको कोरिलेट करना पड़ेगा देन यू कैन यूज द एनी काइंड ऑफ एप्लीकेशंस अदरवाइज आपको यू विल गेट द एरर बहुत एरर मिल जाएगा ठीक है दैट इज इंपॉर्टेंट थिंग आई थिंक कोमल यहां पे ही खत्म करता है ठीक है टाइम सब लोग क्योंकि लॉन्ग टर्म चल रहा है ना एक्चुअली क्या ना प्रैक्टिकल सेशन में अकॉर्डिंग टू द माय ओपिनियन प्रैक्टिकल सेशन एटलीस्ट 2 hours एटलीस्ट अदरवाइज प्रैक्टिकल क्या होगा टाइम कम होगा जल्दी जल्दी हम दिखाएंगे ना वो अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम होता है ठीक है इसलिए टाइम थोड़ा मतलब ज्यादा नहीं मिलेगा ना प्रॉब्लम होता है ठीक है दैट इज द पॉइंट ओके ठीक है ठीक है टुमारो हम लोग फिर कंटिन्यू करेंगे हाँ हाँ टुमारो हम लोग कंटिन्यू करेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज आज जो सेशन हुआ उसमें किसी को कोई इशू है कोई क्वेरी है बहुत सारा तो वन बाय वन पूछ सकते हो पूछ सकते हैं हाँ. पूछो दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स यही मेन चीज है Any questions? Yes, excuse me, sir. Sir, जैसे कि हम लोग अभी इंटरफेस से मतलब ये एक्सपीरियंस नहीं है अभी फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को तो बेसिक इंटरफेस हम लोग को ज्यादा पता है नहीं तो थोड़ा अगर स्लो आप बताते तो और ओके ओके कोई प्रॉब्लम नहीं एक्चुअली क्या ना मेरा मैं जो पॉइंट बोला टाइम बहुत ही कम है देखो ये 1 hour में एक्चुअली प्रैक्टिकल नहीं होता नॉर्मली उसमें क्या होगा ना बहुत कम चीज आप सीख पाओगे इसलिए प्रैक्टिकल आई विल रिक्वेस्ट टू कोमल जो प्रैक्टिकल सेशन है उसका थोड़ा टाइम बढ़ा दो ठीक है तो स्टूडेंट जो है ना जो लोग एक्चुअली इंटरेस्टेड है सीख पाएगा हाँ नेक्स्ट डे हम लोग करेंगे ना तो कंटिन्यू सेकंड हाफ पूरा ही 2-3 hours का रहेगा बीच में एक ब्रेक करके तो ये अच्छा होगा अदरवाइज प्रैक्टिकल सेशन सीखना बहुत ही मुश्किल है ना हाँ हाँ ठीक है
ठीक है, अभी किसी का क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी, कुछ भी, जो भी है आपका मन में, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन इन योर माइंड प्लीज आस्क मी। अभी इन लोगों के पास बहुत सारा क्वेश्चन है, धीरे धीरे रिजॉल्व होगा, ठीक है? ओके, नेक्स्ट सेशन में फिर इन लोगों को बोलेंगे, बाकी आज तक जितना क्लियर करवाए हैं वो लोग अपडेट करेंगे। ओके।